तुम कभी भी अपने सक्सेस को स्टोरी लगाकर या पोस्ट करके देखना, उसे लाइक कमेंट करने वाले ना 90% ऐसे लोग होंगे जिसे तुम जानते तक नहीं हो, और 10% ही ऐसे लोग होंगे जो तुम्हारे दोस्त है या रिलेटिव है। भाई मैं इससे तुम्हें कोई इंस्टाग्राम का ज्ञान नहीं पेल रहा हूँ, मैं तुम्हें रियलिटी बता रहा हूँ कि भाई जलने वाले ना हमारे अपने ही होते हैं, कोई गैर तुमसे नहीं जलेगा। जो बंदा तुम्हें जानता भी नहीं है ना, वो तुम्हें जी जान से सपोर्ट करेगा, लेकिन जो तुम्हें जानता है वो कभी भी नहीं चाहेगा कि तुम उससे आगे जा। तो भाई यही रियलिटी है, इन लोगों को पहचानो और इनसे दूरी बना कर रखो, इनसे कोई संबंध मत रखो।